हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं हिंदी डिक्टेशन 40 शब्द प्रति मिनट, जो कि स्टार्ट होता है अब। लीला सैमसन एंड कंपनी द्वारा सेंसर बोर्ड के विभिन्न पदों से इस्तीफा दे दिए जाने के बाद अब केंद्र सरकार ने फिल्म निर्माता प्रहलाज निहलानी को बोर्ड का नया अध्यक्ष बनाया है। फुल स्टॉप। साथ ही 9 अन्य सदस्यों की नियुक्ति कर बोर्ड का पुनर्गठन भी कर दिया गया है। फुल स्टॉप। लेकिन जैसा कि जाहिर है, इस मामले में कहानी केवल किसी फिल्म को मान्यता देने, ना देने के मानदंडों तक ही सीमित नहीं थी। फुल स्टॉप। लीला सैमसन की नियुक्ति यूपीए सरकार द्वारा की गई थी और उन्हें सोनिया गांधी की करीबी माना जाता था। फुल स्टॉप। गत वर्ष जब मई में नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बनी थी, तभी यह तय हो गया था कि लीला सैमसन को सवेर सेंसर बोर्ड से अपना बोरिया बिस्तर बांधना होगा। फुल स्टॉप। नई सरकार की अपनी गहमांग हमियों और काम के दबाव के चलते ऐसा होने में भले ही खासा समय लग गया, लेकिन इस दौरान सरकार और इन्वर्टेड सेंसर के रिश्तों में किसी तरह के कोई आसार भी नहीं दिखे। वास्तव में लीला सैमसन एंड कंपनी तो पूर्व सरकार के प्रति ही अपनी वफादारी जताने के लिए तत्पर नजर आई और उसने कुछ इस अंदाज में सामूहिक
इस्तीफे दिए, मानो इसके बाद उन्हें कल्चरल हलकों में इन्वर्टेड कॉमा सहित इन्वर्टेड कॉमा क्लोज का दर्जा दिया जाने लगा। फुल स्टॉप। विवाद का तात्कालिक कारण बनी डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख संत गुरमीत राम रहीम की फिल्म मैसेंजर ऑफ गॉड फुल स्टॉप राम रहीम सिंह के अनुयायियों की बड़ी तादाद है। फुल स्टॉप। संत गुरमीत ने उन पर ही केंद्रित इस फिल्म की रिलीज के लिए केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड में अर्जी दी थी। फुल स्टॉप। लीला सैमसन एंड कंपनी इस बात से भली भांति परिचित थीं कि हाल ही में हरियाणा में हुए विधानसभा चुनावों में डेरा सच्चा सौदा ने भाजपा का समर्थन किया था। फुल स्टॉप। जब सेंसर बोर्ड द्वारा फिल्म को पास करने से इनकार करने के बाद उसे फिल्म प्रमाणन अपीलीय ट्रिब्यूनल ने हरी झंडी दे दी, तब तो इस पर बखेड़ा खड़ा होना ही था और ऐसा ही हुआ भी। दूसरी तरफ फिल्म के विरोध में पंजाब के अनेक कस्बों में विरोध प्रदर्शन होने लगे, जहां डेरा सच्चा सौदा को पसंद नहीं किया जाता। तो दोस्तों, यदि आपको मेरा चैनल पसंद आया है तो इसे शेयर, कमेंट और लाइक आप ज़रूर करिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको हमारी न्यू नोटिफिकेशंस लगातार मिलते रहेंगे।